Welcome all in economics class. As we are studying about the relationship between the different cost curves, and we already have read in the last module about the relationship between AC and MC, average cost and marginal cost, ABC and MC, TVC and MC, total variable cost and marginal cost. So these three relationships we have read. Now we are starting from the fourth one, that is the total cost and marginal cost. TC and MC, as you all know, marginal cost is the cost of one unit of output, or we can say marginal cost shows the change in total cost when there is the production of an additional unit. जब एक unit more production हो रहा है तो total cost में जो change आ रहा है that is shown by the marginal cost. तो मार्जिनल कॉस्ट हमें क्या बता रही है, इट शोज द रेट ऑफ चेंज इन द टोटल कॉस्ट. टोटल कॉस्ट में कितना चेंज आ रहा है, रेट ऑफ चेंज इन द टोटल कॉस्ट. सो व्हेन वी वांट टू एक्सप्लेन द रिलेशनशिप बिटवीन टीसी एंड एमसी, वी यूज द टू कर्व्स. फर्स्ट आई हैव टेकन लाइक दिस, वी विल टेक total cost we will show here in this curve and in this graph, and marginal cost I will show in the second graph. So total cost curve, you all know, it starts from the TFC, from the y axis, not from the origin. Origin se start nahi hota hai kabhi bhi total cost curve, because it is the summation of TFC and TVC. So total cost hamara maan lijiye yahan se start ho raha hai, and it is like this. ये हमारा total cost curve है. Similarly, we can, आपको सबको पता है, here on x-axis we are taking output, and as output increases, total cost initially increases with diminishing rate. यहाँ तक ये diminishing rate से increase हो रहा है, and we can mark till here. इन दिस ग्राफ आई एम शोइंग द एम सी कर्व. तो हमारा एम सी कर्व जो है वो इस तरह का होगा. इट इज़ अ यू शेप्ड कर्व, एंड यू ऑल नो एम सी इज द यू शेप्ड कर्व. सो यू कैन सी, यहाँ पर हम एक पॉइंट मार्क कर लेते हैं, इट इज ए. टिल दिस पॉइंट टोटल कॉस्ट इंक्रीजेज विद डिमिनिशिंग रेट, सो एम सी डिक्रीजिंग टिल दिस पॉइंट ए. When TC come, TC stops increasing with decreasing rate, यहाँ पर हमारा MC अपने minimum point पर होगा, and after, or we can say beyond the point A, TC increases with increasing rate as output increases, and marginal cost also increases after the point, after this minimum point. So as output increases, marginal cost also increases after this point A. जहाँ तक हमारा टी सी curve diminishing rate से बढ़ा था वहाँ तक marginal cost fall हो रही है. Then when TC starts increasing with increasing rate, marginal cost after coming to the minimum point, it also starts to increase. So this is the relationship between the TC एंड MC. TC जब डिमिनिशिंग रेट से बढ़ रहा है, डिमिनिशिंग रेट से बढ़ रहा है, तो MC फॉल हो रहा है. सेकेंड पॉइंट ऑफ रिलेशनशिप इज द व्हेन TC इज इंक्रीजिंग विद कांस्टेंट रेट, MC इज एट इट्स मिनिमम पॉइंट, मिनिमम पॉइंट पर आ गया है. एंड थर्ड पॉइंट for relationship we can write down, when TC increases with, TC increase हो रहा है सब में, TC increases with the increasing rate, MC also starts rising, MC भी rise हो रहा है. So these are the some points of the relationship between total cost and the marginal. Next we will do some numericals related to the cost curves. We have read so many formulas of total cost curve, of average cost and marginal cost.
वी यूज दोज फॉर्मूलाज इन द न्यूमेरिकल क्वेश्चंस एंड वी सॉल्व द क्वेश्चंस. इन दिस न्यूमेरिकल फर्स्ट वी हैव टू कैलकुलेट टीवीसी एंड एमसी. टोटल वेरिएबल कॉस्ट फाइंड आउट करना है एंड मार्जिनल कॉस्ट. एंड वी आर हैविंग द आउटपुट. आउटपुट गिवन है हमें और टोटल कॉस्ट इज गिवन हेयर. तो आप देखिए टोटल कॉस्ट से हमें आउटपुट और टोटल कॉस्ट को यूज में लेकर के हमें टोटल वेरिएबल कॉस्ट फाइंड आउट करना है देन मार्जिनल कॉस्ट फाइंड आउट करना है. तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर टोटल कॉस्ट हमारे पास में है तो हम टोटल वेरिएबल कॉस्ट कैसे फाइंड आउट करेंगे. आप सबसे पहले ये बात ध्यान रखिए व्हेन आउटपुट इज जीरो. आउटपुट जब जीरो है तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट भी जीरो होती है. वी ऑल नो दैट. तो यहाँ पर जब आउटपुट जीरो है इट मीन्स दिस कॉस्ट इज इक्वल्स टू टोटल फिक्स्ड कॉस्ट. तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट हमने पढ़ा था व्हेन आउटपुट इज जीरो टी सी इज इक्वल्स टू टी एफ सी. ये बात आप हमेशा ध्यान रखिए जब आउटपुट जीरो है टी सी टोटल कॉस्ट किसके बराबर होगा. टोटल फिक्स्ड कॉस्ट के बराबर होगा. एंड यहाँ पर हमारा टोटल फिक्स्ड कॉस्ट हमें पता चल गई कि जीरो पे 60 है टी सी. इट मीन्स टोटल फिक्स्ड कॉस्ट 60 है और टोटल फिक्स्ड कॉस्ट सभी के लिए फिक्स्ड रहेगी एट ऑल द आउटपुट लेवल. आउटपुट कितना भी इंक्रीज हो जाए शॉर्ट रन में टोटल फिक्स्ड कॉस्ट फिक्स्ड रहती है. तो ये 60 ही रहेगी एट ऑल द लेवल ऑफ आउटपुट. टोटल फिक्स्ड कॉस्ट हमारे पास में आ गई. अब हम नेक्स्ट फाइंड आउट करेंगे टोटल वेरिएबल कॉस्ट. यू ऑल नो द फॉर्मूला ऑफ टोटल वेरिएबल कॉस्ट. जब टोटल कॉस्ट हमें पता है टोटल फिक्स्ड कॉस्ट वी नो तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट का फॉर्मूला हो जाएगा टी सी माइनस टी एफ सी. बाई यूजिंग दिस फॉर्मूला हम यहाँ पर टी वी सी मालूम कर लेंगे. तो एट जीरो लेवल ऑफ आउटपुट टी सी माइनस टी एफ सी इज जीरो. अभी मैंने आपको बताया टी जीरो लेवल ऑफ आउटपुट पे टी वी सी हमेशा जीरो रहता है. 100 माइनस 60 टी वी सी इज 40. 130 माइनस 60 टी वी सी इज 70 एंड 150 माइनस 60 टी वी सी इज 90. सो वी हैव गॉट द टी वी सी एंड नाउ वी हैव टू कैलकुलेट मार्जिनल कॉस्ट. मार्जिनल कॉस्ट के लिए हमारे पास में टी वी सी भी है और टी सी भी है. वी कैन कैलकुलेट द मार्जिनल कॉस्ट फ्रॉम बोथ ऑफ दैम. वी आर यूजिंग द टी वी सी हेयर. एट जीरो लेवल ऑफ आउटपुट टी वी सी भी जीरो है और मार्जिनल कॉस्ट भी कुछ नहीं होती है. एंड वन लेवल ऑफ आउटपुट पे टी वी सी मार्जिनल कॉस्ट का फॉर्मूला आप सबको पता है टी वी सी एन माइनस टी वी सी एन माइनस वन. सेकेंड यूनिट में से फर्स्ट यूनिट सेकेंड यूनिट में से फर्स्ट यूनिट का जब हम टोटल वेरिएबल कॉस्ट रिड्यूस कर देंगे वी विल गेट द मार्जिनल कॉस्ट. तो 40 माइनस जीरो फर्स्ट पर सेम रहेगी इक्वल्स टू टी वी सी. देन सेकेंड पे आप देखिए 70 माइनस 40 एंड इट इज 30 एंड 90 माइनस 70. 90 में से हम 70 रिड्यूस कर देंगे तो हमें मिल जाएगी मार्जिनल कॉस्ट एंड दैट इज 20. तो दिस इज द वे वी कैलकुलेट द मार्जिनल कॉस्ट बाय यूजिंग द टोटल वेरिएबल कॉस्ट. एंड इफ यू टेक द टी सी देन ऑल्सो वी विल फाइंड द सेम डिजिट ऑफ द मार्जिनल कॉस्ट. सेकेंड इलस्ट्रेशन ऑफ कॉस्ट इज कैलकुलेट टोटल कॉस्ट टोटल वेरिएबल कॉस्ट एंड एवरेज वेरिएबल कॉस्ट व्हेन टीएफसी इज 60. मींस वी आर हैविंग द टोटल फिक्स्ड कॉस्ट गिवन है. टोटल फिक्स्ड कॉस्ट 60 है एंड हेयर आउटपुट इज गिवन एंड मार्जिनल कॉस्ट इज गिवन. टोटल फिक्स्ड कॉस्ट हमें गिवन है तो टोटल फिक्स्ड कॉस्ट वी नो ऑल एट ऑल द लेवल ऑफ आउटपुट टोटल फिक्स्ड कॉस्ट फिक्स्ड रहती है. तो इट इज 60 फॉर all the level of output because it is given to us. Now we have to find out total cost TVC and AVC. So for TC total cost ke liye hume total variable cost find out karni padegi. So total variable cost we can find out by using the marginal cost because we know the TVC is summation of MC. इस फॉर्मूले को यूज में लेकर के हम यहाँ पर टी वी सी फाइंड आउट करेंगे. तो एम सी इज गिवन एट फर्स्ट यूनिट ऑफ आउटपुट. एम सी इज 30 सो टी वी सी इज 30. एट सेकेंड यूनिट ऑफ आउटपुट वी एड बोथ ऑफ देम तो वी विल गेट द हेयर 56
सिमिलरली व्हेन थर्ड एट थर्ड यूनिट ऑफ आउटपुट 56 प्लस 28 84 एंड प्लस 32 116. So this is the TVC we have got. Now next we have to find out TC. So total cost के लिए we all know TFC plus TVC is the TC. तो हम इन दोनों को add कर देंगे, then we will get the TC. 60 plus 30 is 90. 56 plus 60 is 116. 144 and 176. So we have got the total cost also, and in the last we have to find out average variable cost, and we can find out it by using this formula TVC divided by Q. So TVC we know, we are having the TVC. TVC ko jab hum quantity output se divide kar denge, then we will get the AVC. 30 divided by 1 is 30. 56 divided by 2 is 28. 84 divided by 3 is 28 and 116 divided by 4 is 29. So we have found out the AVC, and by using the different cost formulas that we have read earlier, we have calculated the total cost, total variable cost and average variable cost. So सिमिलरली वी कैन फाइंड आउट, हमें इनमें से कुछ भी एक गिवन होगा, एंड वी कैन फाइंड आउट द अदर वन बाई यूजिंग द डिफरेंट फॉर्म.